अस्सलामुअलैकुम। आज मेरे पास बहुत बड़ा केस आया है। ये मेरे पास एक कस्टमर मोबाइल लेकर आया है। उसका कहना है कि मैंने 3-4 दुकानदारों से इसका माइक तब्दील करवाया है। कॉल के दौरान आवाज़ में से शोर जाता है, लेकिन ये मेरा फॉल्ट हल नहीं हो रहा। वो मेरे पास लेकर आया है। ये देखें, बैटरी टर्मिनल के नीचे डॉक्टरी टेप लगी हुई है। ऐसे लग रहा है जिस तरह माइक के फॉल्ट में ये पहले रिपेयर हो। आज की वीडियो में मैं आपको बहुत कीमती बात बताऊंगा कि इसका फॉल्ट हल कैसे करना होता है। वीडियो को आखिर तक और ख़ूब समझ कर देखिएगा। ठीक हो गया जी। मोबाइल को मैंने ओपन कर लिया है। आप ये देख रहे हैं कि अल्टरनेट करके इसका माइक लगाया गया है। माइक वायर्स के ऊपर डॉक्टरी टेप लगाकर वायर्स को कवर किया गया है। मैं आज की वीडियो में आपको इसका बड़ा ज़बरदस्त और गारंटेड सलूशन बताऊंगा। इन मॉडल्स में ये बहुत फॉल्ट आता है। ये आप देख सकते हैं, नेगेटिव लाइन और प्लस लाइन की जंपरिंग की हुई है। बहरहाल जो कुछ भी है, करना क्या है, इसका जो माइक लगा हुआ है ना, इसको रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद पॉइंट्स पर कनेक्टिविटी चेक करनी है। ये जो बोर्ड के ऊपर बने हुए हैं, ठीक हो गया जी। ये वायर और छोटा सा पॉइंट, इनके ऊपर कनेक्टिविटी चेक करनी है। एक के ऊपर आ गई जनाब 20% और दूसरे पर 18%। अच्छा, अब बात ये है कि ये आप माइक देख रहे हैं, इस तरह के माइक्स बाज़ार से आम मिल जाते हैं। याद रहे, इस तरह के माइक्स नोकिया के 105 टाइप के मॉडल्स में आवाज़ अच्छी तरह नहीं बेचते। करना क्या है, आपने कोई भी चाइना का बोर्ड ले लेना है। जिस तरह ये आप देख रहे हैं, एक डेड बोर्ड मेरे पास है। उसके ऊपर जो ओरिजिनल माइक लगा होता है, ये शर्त है कि ओरिजिनल होना चाहिए। जिस तरह आप ये देख रहे हैं, माइक जैसे ही मैंने बाहर निकाला है तो इसकी वायर टूट गई है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं 2 वायर्स लगा लूँगा, क्योंकि ये माइक नहीं, इस फॉल्ट को हल करने के लिए सुनना है। अब प्लस माइनस देखने के बाद इस माइक को मोबाइल में इस्तेमाल करना है। मैं वायर्स के कनेक्शन लगा लूँ, उसके बाद मैं आपको चेक भी कराऊंगा कि कितनी अच्छी और साफ आवाज़ जाती है। ये जो बाज़ारी माइक्स होते हैं ना, मेरी बात पल्ले बांध लें, ये चाइना मोबाइल्स के ऊपर अच्छा काम करते हैं। नोकिया के मॉडल्स में कॉल के दौरान शोर जाता है इन माइक्स से। तो आपने करना क्या है, कोई भी चाइना का डेड मोबाइल उठा लेना है और उसमें माइक ओरिजिनल लगा होना चाहिए, उसको इस्तेमाल करना है इन मोबाइल्स में, और इंशाल्लाह बेहतरीन आवाज़ जाएगी, इस तरह जिस तरह आप बंद कमरे में बोल रहे हो। ठीक हो गया, क्योंकि पहले भी माइक इधर ही लगा हुआ था, मैंने इधर ही लगा दिया। ठीक है, इसको ज़रा मैं पैक कर लूँ और आपको मैं चेक करवाता हूँ किस हद तक इसकी आवाज़ जा रही है। ठीक हो गया जी। कॉल मैंने मिला ली है और कॉल रिसीव कर ली है। मोबाइल कैमरा माइक के नज़दीक करके आपको मैं चेक कराता हूँ। हेलो, मैं ज़रा लाउड स्पीकर खोल लूँ। हेलो, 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 हेलो। ठीक हो गया जी। कितनी ज़बरदस्त और साफ आवाज़ जा रही है। नोकिया के कीपैड वाले मोबाइल्स में ये फॉल्ट बहुत पेश आता है। कॉल के दौरान आवाज़ के साथ शोर जाता है, जिस तरह रक्षा चल गया हो। तो इस सूरत में किसी भी चाइना मोबाइल्स के ऊपर लगा हुआ ओरिजिनल माइक इस्तेमाल करेंगे। बाज़ारी माइक से शोर जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया।